हिटाची का एसी है यहाँ पे, इसका कंप्लेन था साउंड का आउटडोर का। यहाँ पे डीसी इन्वर्टर एसी है, बाकी इसमें कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे इसका सर्विस नॉर्मल हो गया है, जो कि फिल्टर यहाँ पे साफ होता है। बाकी आप लोगों को यहाँ पे आउटडोर दिखाए थे, हल्का आउटडोर यहाँ पे कंप्रेसर साउंड कर सकता है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। बाकी आप रिमोट पे जब साइलेंट वाला बटन पे चलाते हैं तो कोई उसमें प्रॉब्लम नहीं होगा। आउटडोर यहाँ पे देख सकते हैं, आउटडोर चल रहा है, लेकिन हल्का सा इसका पंपिंग होने के कारण इसका वाइब्रेटिंग हो सकता है। इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, हल्का वाइब्रेट करेगा। जब फर्स्ट बास का ऑप्शन आएगा उसमें हटा देना है फर्स्ट बास, तो आराम से इसको हो जाएगा। बाकी यहाँ पे पंपिंग जितना आप ज़्यादा कूलिंग ज़बरदस्त चाहिएगा उतना ज़्यादा पंपिंग कर सकता है, और वाइब्रेट हल्का करेगा साउंड, उसमें कोई दिक्कत उसके बाद नहीं होने वाला है।